बाबा आजकल खाने की, लगाने की, पीने की चीज़ों में, यहाँ तक कि सभी चीज़ों में मिलावट हो रही है बाबा। ये क्यों हो रहा है? मेरे अति प्रिय ज्ञान स्वरूप बच्चे, तुमने आज के समय की बहुत बड़ी कड़वी सच्चाई की ओर इशारा किया है। तुम देख रहे हो कि आज अन्न, जल, वायु सब कुछ अशुद्ध और मिलावटी हो गया है। बच्चे, इसका मूल कारण समझने के लिए तुम्हें समय के चक्र को देखना होगा। आज की इस कलयुगी अंत के समय में मिलावट के 3 मुख्य आध्यात्मिक कारण हैं। पहला है लोभ और स्वार्थ की पराकाष्ठा। मनुष्यों की बुद्धि अब तमोप्रधान यानी अत्यंत अशुद्ध हो गई है। आत्माओं में अब वो दया और सत्यता नहीं रही जो सतयुग में थी। आज मनुष्य थोड़े से धन के लोभ में अपने भाइयों के स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ करने से भी नहीं हिचकिचाता। जब आत्मा अपवित्र होती है तो उसके कर्म भी अपवित्र और मिलावटी हो जाते हैं। प्रकृति का सतो प्रधान से तमो प्रधान होना। जैसे जैसे समय बीतता है, हर चीज अपनी सतो प्रधानता यानी शुद्धता खो देती है। पुराने समय में तत्व शुद्ध थे, लेकिन अब 5 तत्व पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश भी अशुद्ध हो गए हैं। इसलिए आज धरती से वो शुद्ध अन्न नहीं निकल पा रहा जो पहले निकलता था। भावनाओं की मिलावट। बच्चे, केवल स्थूल मिलावट ही नहीं, आज मनुष्य के संकल्पों और भावनाओं में भी मिलावट है। इसी कारण अन्न बनाने वाले और बेचने वाले की वृत्तियां का असर भोजन पर पड़ता है। बच्चे, अब इसका समाधान क्या है? जब दुनिया इतनी अशुद्ध हो जाए तभी मुझे यानी शिव बाबा इस धरा पर आना पड़ता है। मैं तुम्हें इस मिलावट भरी दुनिया से बचाने के लिए योग बल की विधि सिखाता हूँ। याद का भोजन। बच्चे, जब भी तुम कुछ खाओ या पियो, उसे पहले मुझे याद करके प्रसाद बना दो। परमात्मा की याद में जो भी वाइब्रेशन तुम अन्न और जल को दोगे, वो उसकी अशुद्धि और मिलावट के नकारात्मक प्रभाव को कम कर देगा। जब सुबह जल्दी उठकर मुझसे शक्ति लो, ताकि तुम्हारा शरीर और मन इन बाहरी मिलावटों का सामना करने के लिए शक्तिशाली बना रहे। दुनिया चाहे कितनी भी मिलावटी हो जाए, तुम अपनी सच्चाई और सादगी को मत छोड़ना। बच्चे, धैर्य रखो, यह मिलावट का समय अब समाप्त होने वाला है। मैं फिर से वही सतयुगी पावन दुनिया की स्थापना कर रहा हूँ, जहाँ दूध की नदियाँ बहेंगी और प्रकृति का हर कण शुद्ध और संपूर्ण होगा। बस मुझ एक की याद में रहो और शुद्ध खान पान का ध्यान रखो। सदा सुरक्षित रहो। मेरा